अप डाउन 600 में हो जाएगा। हाँ मैं भी 600 ही लिया हूँ। ठीक, कोई दिक्कत होगी? हाँ हाँ ज़रूर आऊँगा। ये फैंटम 5 की GT। भाई साहब इतना पटाखा निकल रहा है। दोनों, वो भी कोर 6 ट्यून है, ये भी कोर 6 ट्यून है। पूरे गोरखपुर में 2 ही ट्यून है GT, एक ये इसकी है और एक मेरी है। बस पुलिस ना पकड़े नहीं तो दोनों चीज़ जाएगी। भाई साहब सिटी में ये बाइक चलाना बहुत हार्ड है भाई। हाथ देख रहे हो, रॉयल एनफील्ड छप गया है भाई। बहुत हार्ड है भाई इस बाइक से चलाना। एक तो इसका पोस्टर बहुत ज़्यादा वो है ना, हार्ड है, एकदम झुक के चलाना पड़ता है इस बाइक को। मेरी गांड फट गई भाई, कौन लड़ा दिया? हमको लगा लड़ा दिया मेरे में। देखो भाई, इसीलिए मैं जीनोसो नहीं लेता हूँ। 1 2 चलिए चलते चलते लगा दीजिएगा। गियर चेंज करिए। देखो भाई, सीख लो आप जीनोसो कैसे ऑन करते हैं, बैटरी डेड हो जाए तो। भाई साहब क्या फ्लेम निकल रहा है भाई।
पटाखे मार रही है भाई।